अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो भाई आज का जो व्लॉग है ना वह स्टार्ट करने हैं नमाज़ पढ़ के उसके बाद आ गए, क्योंकि मेरे मोबाइल की थी बैटरी लो, तो मैंने जी लगाया चार्जिंग बसल। उसके बाद सैरी करी, नमाज पढ़ी, उसके बाद आके करें आज का व्लॉग स्टार्ट। तो ये टाइम हो रहा है, हिचकी लगना स्टार्ट हो गई भी सर। टाइम हो रहा है 5:35। फिर हिचकी आ रही। टाइम हो रहा है 5:35 और ये भी अपना कर रहे हैं आज का व्लॉग स्टार्ट। ये पता है कि हिचकी नहीं जान छोड़ा है। ये पता है क्या करना है, इन पे जाके मैंने सोना है, खूब सारा सोना है। फिर उठ के एक दो काम है नहीं करने हैं। तो ये जो लाइट जल रही है फालतू की ना लगाया बंद, अंदर चला है और करा अपना काम। और काम से मुराद है कि अंदर जाके सोना था। One eternity later. तो यही उठ गए हम अच्छी खास अपनी नींद करके, लेकिन जो मेरी हिचकी है सुबह से शुरू हुई अभी तक ख़त्म नहीं हुई। आज तो हो गई हैं लेकिन ख़त्म नहीं, फिर आ रही है। पता नहीं कौन याद कर रहे हैं, ये क्या मसला है। तो भाई सारा कुछ कर लिया, मतलब सो लिया अच्छी तरह। अब काम कोई है नहीं। टाइम हो रहा है 4:30 का। नमाज पढ़ के मैं फिर लेट गया था, फिर सो गया था। फिर ईब उठा हूँ दोबारा गेम। मैंने कहा भाई व्लॉग एडिट कर लें, क्योंकि रमज़ान में पापा के पास ना रिचकियाँ ने बुरा हाल कर रखे है। दो काम है, सोना, ब्लॉग, ऑफिस, 3 काम सॉरी। इसकी ना बर्बाद कर रखे है आज मेरा रोज़ाना, इस वजह से मैं सोया पड़े रहे। तो ये जल्दी जो है ना गले में क्यों जल्दी अब व्लॉग एडिट करना। A few moments later. चलो व्लॉग एडिट कर लिया। ये टाइम हो गया असर की नमाज पर, वज़ू है हमारा। चलो आज धूप में बड़ी कड़ाके की निकली, खैर कोई नहीं। चला नमाज पढ़ के हम आ गए, अंदर चलाएँ। चलो पता क्या करना कि बैठ के ना तिलावत कराने पड़कर, क्योंकि सुबह से आज करी नहीं तो अच्छा नहीं लगता। तो ओए चलो जी, जो इससे हमने तिलावत करनी है इसको हम भाग सकते, क्योंकि इसमें वर्ड थोड़े बड़े हों तो इजीली बंदा थोड़ी रफ्तार से कर सके। तो बैठ के तिलावत कर। A few moments later. टाइम हो रहा है 6:15 बजे का। और अपन ने अपना जो रूटीन है वह पूरी कर ली है, मतलब जो चीज़ें अपन ने करनी है वो रोज़े के दौरान वह पूरी हो चुकी हैं। नमाज होगी, तिलावत होगी। ये हम आगे छत पे क्या सीन है भाई। छत पे तो मज़े हैं भाई सब। मज़े की सेंस में है कि हवा इतनी प्यारी चल रही है, ठंडी ठंडी। आहा, पीछे देख रहे हो कितना रश डाल रखा है छत के ऊपर। सारा कबाड़ शबाड़ छत पे गिर रखा है। मिट्टू दौरे चला। भाई मिट्टू के बोल नहीं रहा था, क्या वजह है, क्यों नहीं बोल रहा? हाँ भाई इसकी बेगम ने ना इससे पढ़ा दिया है, ठीक है। इसकी बेगम ने इससे अच्छा खासा पढ़ाया है कि जिस तरह मैं काटूँ हूँ तैबीन गई हूँ काटेगा। हो रहा है आपसे बात, बस रोज़ा खुलना मेरे भाइयों और बाबे ने पहले वाले सुनो पहले बर्तन भिजेंदे वे। हाँ जी, बर्तन पेन थे जिन्हें देहन पिछाण करके चाह गिनो। मेरे भाइयों रोज़ अफ्तारी वेले नेमतन भिजेंदे वे, तबरुक भिजेंदे वे। जिन्हें बर्तन हैं चाह गिनो टाइम फिवन लाए।
यो सिर्फ ना बाबे ने रिमाइंड कराया कि जिस जिसने अफ्तारी भेजनी है वह भेज दे और कल वाले बर्तन उठा लो। तो बाबा बड़ा समझदार यार। अब थोड़ी देर वेट करना हो रहा है अजान का, फिर हो जाएगी तो नीचे अफ्तार करने चला। टिल देन पूरा घुमाएंगे आप ऊपर छत पर मज़े करा। तो जी फाइनली टाइम हो गया अफ्तारी का, 6:30 हो रहे हैं। 34-35 पे जो ना रोज़ा अफ्तारी हो जाएगी। बाबे का हरन फिर बोलेगा, गुगू फिर बोलेगा। तो बस नीचे चला और अफ्तारी करा। लेट्स गो। चलो जी लाइट जला दें और चला नमाज़ पढ़ना, अफ्तारी करनी है। नमाज स्टार्ट हो गई, मेरी हिचकी में तक नहीं रुकी। लगा मैंने पानी पी लिया, 4 गिलास मैंने पानी पिया है, फिर भी हिचकी मेरी नहीं रुकी। नमाज पढ़ने चला पैदल। A few moments later. चलो जी चलो पढ़ लीजिए हमने नमाज, और अब जाकर जो है ना ब्लॉग शेड्यूल करना है। उसके बाद चाय, फिर ऑफिस। खोल दो दरवाज़ा। चलो जी चलो अंदर चला। हाय हाय। तो भी ब्लॉग जो है ना हमने शेड्यूल कर दिया है, और साथ हमारी जो आ चुकी है ना वो आ चुकी है चाय। हालत मेरी देख लो किसी हो रही है। तर से मैंने क्या अभी तक कमेंट्स में बता दो खुश्की ख़त्म करने का क्या हाल है। तो खुश्की मेरे थोड़ी ज़्यादा हो रही, तो मैंने ना को जाना पड़ रहा है, तो जिसकी वजह से मेरे हेयर स्टाइल बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगे। तो अभी तो मैं चाय भी यार, मैंने थोड़ा सा टाइम दे दो काट के कि मैं मूड सेट कराया हूँ। तो खैर भी चाय भी और उसके बाद फिर ऑफिस चलेंगे। चाय पी लिया और निकल रहे हैं ऑफिस। 8 बज के टाइम हो गया है, 20 मिनट का। चलो जी हाँ सफाइयाँ। ऑफिस पहुँच गया। जब मैं बाइक खड़ा करा है पीछे, क्योंकि पूरा जगह नहीं थी, तो एक चला आप जल्दी पहले नमाज़ पढ़ो। 2 hours later. तभी एग्जैक्ट 12:30 बजे हम निकल रहे हैं घर। और अगर रास्ते में कितने रुके ना तो जल्दी घर पहुंच जाएंगे, अदरवाइज़ घर चला। आज का भाई सीन यूँ है कि आज क्या था पता, मंडे था ट्यूसडे था जो भी था। खैर बाकी वाले ऑफिस वाले बाहर गए हुए हैं, मैं उन्हें बैठे हूँ। मैं क्या मैंने थोड़ा सा काम है, आई वाज डूइंग माई थोड़ा सा काम, तो बस ही निकला हूँ रहा सर। आज का पता है कि यार मैं ना दिन आज का ना बड़ा हुआ गया शॉर्ट सा, मतलब कोई इसी मसरूफियात रही ही नहीं कि कोई काम करे हो कोई कुछ करे हो। बड़ा की हालत बड़ी ख़राब होगी, खुशकी ने सत्यानाश मार दिया। खैर ये था कि सोए भाई। एक तो मैंने ना व्लॉग आज सुबह लेट स्टार्ट करा क्योंकि मेरे सेल की बैटरी नहीं थी, दूर से गया। फिर मैं चार्जिंग पे लगा के नमाज़ पढ़ चले गए। नमाज़ पढ़ के आकर फिर मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट करी। फिर जनाब मैं सो गया पढ़ के। उसके बाद उठे, नमाज शमाज पढ़ी, व्लॉग एडिट कराया, फिर चाय शाय पी, फिर ऑफिस आ गए। ऑफिस आके भी थोड़ा तरावी शरावी पढ़ी, नमाज़ पढ़ी। रमज़ान में यार मसरूफियात इसी हों, मतलब कि बंदा इतना ज़्यादा कुछ कर नहीं सकता, तो इस वजह से वो था आज का सीन। बाकी उधर से निकला फिर देखा कि सीन बनेगा है। नहीं आप लोगों ने, मैं जल्दी निकल रहा हूँ, टाइम 3 बजे का। बच्चे पूछ रहे हैं तो सर हमारी भी छुट्टी होगी। मैं कहा नहीं भाई थारी भी नहीं हुई, हमारी होगी। हम निकल रहे हैं, मैंने एक रास्ते में दोस्त के पास जाना है और फिर लेट्स सी कि उससे कल फ्री होकर घर जाएंगे। तो यही पे चला आप उस हरामजादे दोस्त के पास। 1 eternity later. इसको चलो जी घर पहुंच गया। तो भाई घर पहुंचे हम शहरी से थोड़ा सा पहले, और क्योंकि मैंने घर से बताया था कि पॉसिबल है कि मैंने एक दोस्त के पास रुकना पड़े, तो मैं उतर गया था। और मेरी हिचकी जो है ना दूसरा दिन है, ये नहीं जान छोड़ रही मेरी। पता नहीं कौन इतना याद कर रहे हैं। ये हाल है जिसकी वजह से ना मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं कर रहा कि ना मैं व्लॉगिंग करूँ, क्योंकि बार बार हिचकी आ रही है। खैर कोई नहीं, सहरी का टाइम होने वाला है, तो आज का हिचकी वाला छोटा सा व्लॉग एंड करा। इसमें कोई ज़्यादा इतना कुछ था नहीं कर मैं, क्योंकि
हिचकी लगती रही यार, मेरा बिल्कुल दिल नहीं करा ब्लॉग बनाना, फिर भी मैंने बनाना था तो वही शहरी में मिलांगे, ठीक है। अगर हिचकी ठीक होगी तो चैनल नहीं कहने लगा था चैनल एंड करा, चैनल नहीं ब्लॉग ने एंड करा, तभी चैनल ने सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक करो। थार से नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे और दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।